Kids, today we will read another story of Tug and Jin. So, Tug and Jin. So now let's start. देखते हैं स्टोरी में क्या हो रहा है. But before starting the story, I would like to introduce these letters sounds to all the kids. So J sound is J, U sound is A, G sound is G, W sound is W, F sound is F. And the new words which we are going to read are bug, jug, wall, well. Bug, jug, wall, well. So now let's start. Tug has a bug and a jug. So tug के पास क्या है? Tug has a bug and a jug. Oh, look, what is happening? Bug कहाँ चढ़ गया? Where is the bug? Bug is on the jug. Bug is on the jug. And now look, where is jug kept? Jug is kept on the wall. So जग कहाँ रखा है हमारा? ये वॉल के ऊपर. सो नाउ लेट्स रीड. जग जग is on the wall. Jug so L fell. What becomes? E की sound is A, L की sound is L. So when we join this, it will become L, and when we add F in that, it will become fell. So jug fell. देखिए जो हमारा जग था वो वॉल से क्या हो गया? It fell, नीचे गिर गया. Bug fell and the bug also fell. जब जग गिर गया तो आपका जो बग था वो भी गिर गया. Sad tug, तो जो हमारा टग था वो क्या हो गया? Sad हो गया. क्या हो गया? Sad. So sad tug met Jin. जो हमारा sad tug था वो किससे मिला? Jin से. Who is Jin? Jin is the fish. Who is Jin? Jin is the fish. Jin. Met. Tug. Sad. Sad. Tug. Met. Jin. Sad tug met Jin. Now see, what is it written? Jin क्या कर रही है हमारी? वाटर में स्विम कर रही है. Jin is swimming in the water. So Jin, Jin has two fins. Fins. Tug put Jin in a well. देखिए टग क्या कर रहा है? ये क्या है? ये एक वेल है. कुआं. वेल का हिंदी क्या होता है? कुआं.
जब आप अपने मम्मी पापा से पूछेंगे ना तो आपको बताएंगे कि कुआं पहले होता था और क्या होता था कुएं में. सो ट अ ग टक, प अ ट पट पुट, ज ई न जिन in a well, w l well. And now look what is happening. Tuck भी jump कर गया and now Tuck swam, Jin swam. Tuck भी स्विमिंग कर रहा है और हमारी फिश जिसका नाम है जिन वो भी स्विम कर रही है. सो ट अ ग टक, व एम swam, j e न जिन, व एम swam. सो टक swam, जिन swam. ये एंड हमारी स्टोरी जो है वो एंड हो गई. सो एवरीवन यू हैव टू प्रैक्टिस दिस स्टोरी. एंड नाउ आई विल बी सेंडिंग द वीडियोज ऑफ ऑल द बुक्स one by one in this week in coming 3 weeks and the kids have to practice. अब तक बच्चों की पढ़ने की आदत काफ़ी अच्छी हो गई होगी. सो पेरेंट्स कैन ट्राई कि बच्चों को वो रोज़ एटलीस्ट 1 to 2 बुक्स पढ़ाएं. अगर 1 to 2 नहीं तो कम से कम हर दिन एक एक बुक्स उनको पढ़ाने के लिए दें, क्योंकि ये सारी बुक्स उनको पढ़नी आनी चाहिए. ऐसा इसमें कोई साउंड नहीं है जो हमने कवर नहीं किया है, बिकॉज मेनली जो साउंड्स होते हैं वो होते हैं वॉवल्स के, जो हमने ऑलमोस्ट कवर कर लिए हैं. तो आप इन सबको बच्चों को रोज़ रोज़ पढ़ा के प्रैक्टिस करा सकते हैं. थैंक यू.